जगन्नाथ सांग मैंने आपको खुजरी सा ओडिया ब्लॉग्स को स्वागत कर आशा करते भलरे थे। तो आम आज रविवार था सकालू कम कम था घर ब्रेकफास्ट कर देचु और बाहर जाऊँ कम अच्छी तो ये झील तो ये कम अच्छे आम टे जाऊँ बाहर को तो बाहर को आसिक देखिए कमटा टे सर जाऊ कम सरला आसबू तो सका आज ब्लॉग स्टार्ट कर पार नी कम ना हूँ बहुत कम रही जाता सफासफी हम जानते तो तथापि आहरी किसी बाकी अच्छी तो देखिए आज दिन के चलती चलता तापर आम जा पहुँची जाइलु केरला खाइबा खावाई गोटे रेस्टोरेंट रे तो सेठी केरला खाइबा बहुत मिले आठी माने भल मिले आठी माछ जिनस बेस भल मिले मुझे तो आइंस खाइबिनी तो मत एक्चुअली केरला खाइबा खाइबा केते भल लगे चटनी आर उषुना चाउलर भात माने पूरा नाली नाली चाउलर भात तो से आम से जाइलु से दिन खाइबा केरला खाइबा तो चलन देखिए एक्चुअली ये माने बहुत बढ़िया लोकेशनटा थिला पाखे लेक थिला बहुत बड़ बड़ गछ गुड़ा भी थिला एक्चुअली आम घर पाखापाखि तो मैंने विदिन 2 to 3 किलोमीटर भितर तो बहुत बढ़िया लगुला लोकेशनटा एक्चुअली आम रोड रे जाइलु किंतु ये दुकान माने ये रेस्टोरेंट आगुरी ये नाला तो एबे नुआ होती तो आम ता भितर को जाइलु देखो ता भितर केते सुंदर भाव से जो गछगुरा सब अच्छी एक्चुअली से गछगुरा से तो ता भितर से माने रेस्टोरेंटा बनई बहुत ही बढ़िया लगुला आ तार ऊपर भी थिला खाइबा बसई खाइबा तो आम से तले बसुलु तो से जी अच्छा लोक से कहले ना ऊपर जातु आप ऊपर आहरी भल लगे तो से आम ऊपर को जाइलु चलन देखिए ऊपर बहुत सुंदर था सैड्रे भी चा आउ जूस फूस भी था पाखे सेम दुकान में चा आ जूस ना जहाँ भी छणाछणी जिनस माने बड़ा फड़ा सब मेदू बड़ा आ डाली बड़ा एमती सब खाइबा जहाँ भी केरला खाइबा तो से कर बिकुले तो सेठी भी किसी लोक थे ऊपर आम जो गलु एक्चुअली कहीं भी नथिले ऊपर आ बहुत बढ़िया लगुला देखते ऊपरटा आ दोली फोली भी लगी आउ देखते यहाँ गोटे छोट डंगा टाइप अच्छी से तो बहुत बढ़िया लगुला तो आम ऊपर जा बसलु के समय तापर धीरे धीरे टिके भीड़ हो गला किंतु प्रथम किसी समय पर्यंत कहीं भी नथिले आम पूरा ऊपर पूरा बढ़िया लगुला बसिलु तापर देखते ये जो पानीटा ये पानीटा एक्चुअली मसला पानी ना तो कौन मुझे बुझिपारे मुझे पीली भी माने मत कि लगे नॉर्मल पानी वाला लगे कि देखते रेड कलर थी पानीटा तो मे भी किसी गोटे स्पेशल पानी से तो मुझे जिते थर भी जो भी केरला रेस्टोरेंट कि केरला खाइबा को जाइए केरला मेस पे सेठी एमतिया पानी मिले पीले पूरा नॉर्मल वाटर ही लगे माने किसी टेस्ट बेसी जना पड़ेनी अलग आम आसिक पहुँचे से केरला होटल नुआ होटल एक्चुअली हजबैंड देखी ये होटेलटा यूट्यूब रू देखी तो से आम आसीगलु ये खाइबा देखा यार फूड केमती अच्छी तो सी जी अच्छा से होटेल से भी कहले कि हाँ ये समस्ते माने वेस्ट बेंगल आ ओडिशा लोक बहुत आसुच्चंदी कारण ये फिश्र क्वालिटीटा टिके भल ए झील खाइबा आज नॉनवेज बुलू कौन खाइब चिकेन मिल ये फिश मिल तापर ये जो दोड़ी देखी देखी झील पलि आसला दोड़ी पाखक बट ताक बस प्रथम प्रथम डर लगुला ठीक से बस पार नाला तो मुझे जाकि बसईदेली से पट्टा दोड़ी फास्ट टाइम तो से ठीक से बस पार नाला तो बसीगला से उठिलानी खाइलानी भी ठीक से कारण से दोड़ी खेल बोलिक आ कहीं भी पिला नथिले से दोड़ी बसिक झुलुला बहुत दिन पर मु पट्टा दोड़ी देखिली कारण जो आम छोट छोट होती रज टाइम गाँ मानक सब पट्टा दोड़ी हुए तो से आम पट्टा दोड़ी बाउंस दोड़ी सब आम खेलु बट एबे ये सब जिनस देखा ही मिलूनी तो देखिए बहुत बढ़िया लगे से दिन तो सी खेलुला टिके डर लगुला बट से खेलिया बहुत मजा भी लगुला तो मत कहला तुम से ठिया हुआ आ खेली तो एमती थी सी भी बहुत एंजॉय करपर आमर खाइबा को आम ऑर्डर दे देलु से खाइबा नहीं आसते
आस्ते आस्ते लोक मैंने भी आसी जाइए उपरटा भी टे गहली होगला मैंने बेसी गहली नुह कि लोक मैंने आसी जाइए एत फांका नाला आठिकी मैक्सीम केरलार ही लोक आसती कारण से खाइबाटा बेसी पसंद करती तो से प्राय से समस्ते केरला लोक ही थे आमे खाली ओडिया थिलु तो सी आमको पचार कि आपण मानक भल लगे कि ना तो आमर ए देखो वेज मिल आसी जाइए मुझे वेज मिल ही ऑर्डर करी तो से भात संबर चटनी नड़िया कोबी भजा ये भातटा देखते पूरा उषुना भात आमर जमी ओडिशा रे मिले पूरा सेमती भात मत से भात बहुत भल लगे तो हजबैंड गोटे पिंक पच गोटे माछटा मगेते तो तापर हजबैंड को से जो मिल देते चिकेन मिलता देखो चिकेनटा नड़िया रस पकई तरकारी तो हजबैंड कहले भल लगे तो गोटे नुआ टेस्ट माने आमर जमी मसला हुए ताठू पूरा डिफरेंट आउ नुआ टेस्ट टे तो से कहले कि माछ भी बहुत भल थिला तापर आम खाई तलू आसी जाइलु तले से डाली बरा छुणा तो मत बहुत पसंद डाली बरा तो मुझे मुझे डाली बरा गोटे खाई जी और चाह भी सीटी मिलना अलमोस्ट लेट हो जाता है 3:30 पाखापाखि होगलानी तो लोक मैंने आसुले चाह पीवा से तो मुझे गोटे डाली बरा आनीबी बोले टेस्ट पे केवल कारण भात खाई आस खाई हेनी खाली डाली बरा गोटे आनी टेस्ट भी करा तो डाली बरा देखो केते बढ़िया देखा टेस्ट किंतु आमर जमी टेस्ट से भाया टेस्ट नुहे कारण आमर टी रसुण पड़ी टी रसुण फ्लेवर टेस्ट है तो आठी कि पान मधुरी पड़ता से डाली बरारे पान मधुरी आप पकड़े जमती लगे से तार बास्ना सेमती थी बट भल लगे तो एमती थी आज केरला रेस्टोरेंट खाइबा आउर टेस्ट मैंने भल थी ओवराली सब भल थी बेसी तो बढ़िया लगुला से लोकेशनटा तो तापर आम आसी से आसी जाइलु आगे कम था बाहर कम सारी कि पुणी घर को फेर था तो यहाँ देखते फ्रंट रे जो आप देखते गेट तो सेपट साइड लेक से लेक्रे लोक मैंने जाती मॉर्निंग वॉक करने को इवनिंग वॉक भी करने को लोक मैंने से जाती तो हजबैंड जो आसती मॉर्निंग वॉक पेगा से रेस्टोरेंटा देखी थे तो तापरे आम को कही चलो जा तो तापर आम से जाइए गोटे कम फेरला बेलू रास्ता कड़े देखूँ मैंने केते फूल चाष हो देखिए आम से गाड़ी रखिलु आ फूल टी किणी नहीं जीव बोलिया कहलु तो सी कहल सी मत पूरा कहली तुम निजे तोड़िकी नहीं जाओ फूल आम आसिक पहुँची जाइए गोटे एक्चुअली आम घर पाखे यहाँ आम जना ना ये बाटे नुआ आसलु तो कहली मत फूल दियो सी मत कहते कि तुम तोड़िकी नहीं जाओ तो मुझे कहला तुम 50 रुपीज दियो बट तुम जानते से चाषी मैंने से बहुत अधिक अधिक दिखती बाहर जब किणवे फूल तो कम यू किणले अधिक मिल जाव तो फूल देखिकी लोभ लगे मुझे ओल्ल पलि आसली मुझे चलो नेबी चल तापर मुझे फूल हाथ में छिंडुली तार से गोटे काटी आनीदे कहले ये तोड़ आ बहुत जल्दी जल्दी हो तो से जी पानी फाणी भी दूसरे गच पूरा ओदा ओदा था चारिआडे आ देखते केते फूल देखिकी ही लोभ लगुला इच्छा होता सब नहीं जावाक तो सी कहले आमर पूरा वर्षक 12 मास ये फूल चाष होटा हलदिया कलर तार अपोजिट साइड रे व्हाइट आउ चॉकलेट कलर फूल था तो झील भी जाकि मो सहित फूल तोड़ूला से भी बहुत बढ़िया लगुला साइड में परिवा पत्र चाष भी होता तो बहुत बड़ जगटा से चाष मैंने से रोच चाष कर तो बहुत बढ़िया लगुला देखिकी एक्चुअली बहुत दिन 4 वर्ष पूर्व एमती गोटे आम जाइए गोटे जगह को फेरला बेलू एमती गोटे चाषी फूल चाष मिल जाता आमको फूल चाषी जी सी आमको कहदेले कि तोड़िकी देते से फूल तो आज पुणी आउ थे सेमती चान्स मिलगला धन फूल पकेबुनी एबे तांकर होची फूल किणी सारली तांकर इठी बैगण चाष होईची आउ लंका चाष भी होईची तो ताकू भी एबे से कहउछे नियो बैगण टेस्ट कर केन लागुची आउ अमृतभंडा मुझे कहले बट अमृतभंडा कंचा अछि बट बैगण नै जेबो 1 kg आउ लंका भी हमर सरी जाईची लंका नै जेबे एठो आ बहुत बड़ एरिया रे से चाष करछन्ती देखो बैक साइड रे आपण देखिबे बैक साइड जिते दूर पर्यटन आप देखा खाली चाष आउ फ्रंट रे भी सेपट साइड रे व्हाइट कलर फूल आउ एपटे येलो कलर फूल दे दे मुझे दे तू धरी पारि जरी
हाँ 50 रुपीज़ का देगी। ଆଉ ଏଇ ପିଜୁଳି ଗଛଟା ଦେଖନ୍ତୁ ମାନେ ଦୁଇଟା କାଠି ଭଳିଆ ତାର ଡାଳ ହେଇଥିଲା ଆଉ ସେଥିରେ କେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ପିଜୁଳି ହେଇଛି ଆପଣମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ। 4-5ଟା ପିଜୁଳି ମାନେ କେତେ 2-3 ଫୁଟର ଗଛଟା 2ଟା ଡାଳରେ ହେଇଛି ଯେ କେବଳ ନା ସେଥିରେ ସେ ପିଜୁଳି ହେଇଛି। ସିଏ କହୁଛନ୍ତି ସେଥିରେ ଆହୁରି ହେବ। ହେଇଗଲା ବାଇଗଣ ହେଇଗଲା, ଫୁଲ ହେଇଗଲା, ଲଙ୍କା ହେଇଗଲା। ଲଙ୍କା ସେ ଏତେ ଦେଇଛନ୍ତି କ'ଣ ହେବ ମୁଁ ସେଇଆ ଭାବୁଛି। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଆଗକୁ। ଆଜି ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଲା ମୋତେ ଆଜି ଏଠିକି ଆସିକି। ପୁରା ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲର୍ର ଫୁଲ ସବୁ, କେତେ ବଡ଼ ଏରିଆ ସବୁ ହେଉଛି। ନେଉଆ ନେବାକୁ ବାଟରେ ଗଲାବେଳକୁ ନେଉଆ ଦେଖାଗଲା। ନେଉଆ ଏଇଟା 80। ତାର ଆମେ ଏଠି ନେଉଆ କିଣିବାକୁ ରହିଗଲୁ ଟିକେ ସମୟ ନେଉଆ ଦେଖିକି। ତ ନେଉଆ ଏଠି କେଜି 100 ଟଙ୍କା ଥିଲା ଆଉ ଛୋଟ ନେଉଆ 80 ଟଙ୍କା ଥିଲା। ତ ଆମେ 2 କେଜି ନେଇକି ଆସିଲୁ ଭାରି। ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମ ଘରେ ନେଉଆ ଭଲ ଲାଗେ, ତ ସେଥିପାଇଁ ନେଉଆ ଟିକେ କଞ୍ଚା ଥିଲା ତ ନେଇକି ପଳେଇ ଆସିଲୁ। ଆଉ ଏଇଠି ସେଇ ଯେ ବୁଢ଼ା ଲୋକ ଜଣେ ସେ ପିଜୁଳି ବି ବିକନ୍ତି। ତ ସେ ଝିଅକୁ ବି ମାନେ ପାଚିଲା ଗୋଟେ ନେଉଆଟା ଦେଲା। ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏଠି ଖାଇଲୁ ଆଉ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଲା। ନେଉଆ ବହୁତ ମିଠା ହେଇଗଲା। ନେଇକି ପଳେଇ ଆସିଲୁ ନେଉଆ। घर पाखापाखि टे जिनस मिले टे कॉस्टली टे एपट साइड के आसिले टे गाँ भाया अच्छे से परिबा हो कि फ्रुट्स सब टे सस्तार मिल जाए। आम घर पाखे 150 टଙ୍କା ये 100 टଙ୍କା 80 टଙ୍କା एमती। तो फाइनाली नहीं कि पलि आसिलु। मुझे इपटे ऑफिस रु भी इपटे मुझे फेरे देते बड़े से बुढ़ा लोक जी सी बिकु था पिजुड़ी आज नेउआ माने सीजन वाइज बिकती सब फल। तो भल लगे आज वर्षार मु पूरा ओदा हो ड्रेस भी मोर ओदा हो से फूल बाड़ी रे फूल तोड़ला आड़ को गोटे फूल तोड़ी मन पूरा खुशी हो गला। एत दिन पर एक्चुअली 5 वर्ष पूर्व थर एमती गोटे जगार फूल कियारी भाया होता किणी माने किणी फूल गणेश पूजा पूर्व जस्ट 50 टंकार आप विश्वास करेंगे। बड़ जो सीमेंट जो गोलांती जो बास्केट भाया होता से पूरा अधारू अधिक दे देते से आमको फूल कारण से चाषी ना चाषी मान पाखे आने टे कम मिले मार्केट रे टिके अधिक। तो फाइनाली फूल मुझे नहीं पलि आसली भी नहीं आसली हारी मन खुशी। तापर आम टे चा पी देकी पुणी घर को पलि आसलु सन्ध्या हो जाता। तो आम ए जाऊँ मुझे रोसे करी आम जो फूल आनी सब देखते सुकई सब कौन ना सबू दिग से तोड़े से गचर पा देते तो सब फूल गुरा ओदा हो जाता। तो रही रही माने कौन कहले रही रही पचिज फूल गुराक। तो से सब दिग सुखे मुझे रुटी करी पुणी झोड़ंग आलू भाजी देखिए। तापर रात मुझे डिनर पे प्रिपेयर करी झोड़ंग आणिक आसती सकाल जो झोड़ंग थी तो पूर्व दिन झोड़ंग आनी तो झोड़ंग आलू भाजीदेली और रुटी करदेली। तो झील को भी भोक हो जाता कारण आज एत बुली बुली भी थका लगी जाता से शोई पड़ा से जल्दी जल्दी टे करदे रुटी आ झोड़ंग आलू भजा। तो राति आज एमती सिंपल खाଇବା कारण सका नॉनवेज खाई अजंत तो मैंने बेसी मसला मसला खाया भल पाइले। तो से मुझे सब टे सर मुझे बाहर करी एक्चुअली सब जो घी टे सर बाहर कर दूसरी एक्चुअली क्षीरटा आम आणु दही प्राय कर दूँ सर बेसी रखिपारूनी। तो सेमती टे जहाँ भी सर बाहर रखीदे आके फुल हो गले आम से करदेवी घी। तो ये देखो सब लंका जो बैगण सब आनी एक्चुअली से चाषी चाष करते ना से आनी पूरा पानी सब पूरा ओदा होता। तो टे परिवार टे सुखोले ना सब फ्रिज रे पूरे देले सब पचिज आते सुखी मुझे फ्रिज रे सजाड़ी रखी। तो झोड़ंग काटी दूची
ଝୁଡ଼ଙ୍ଗ ଫୁଡ଼ଙ୍ଗ କାଟି ମୁଁ ରାତିରେ ରୋଷେଇ କରିଥିଲୁ, ତାପରେ ଆମେ ଖାଇକି ଶୋଇପଡ଼ିଥିଲୁ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର ଭିଡ଼ିଓ କେମିତି ଲାଗୁଛି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣାଇବେ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ଭଲ ଲାଗୁଛି ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲିବେନି। ଆଉ ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ଟିକୁ ବି ଦବାଇ ଦେବେ, ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ମିଳିଯିବ। ତ ଆଜି ପାଇଁ ମୁଁ ରହୁଛି, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।